हेलो दोस्तों, तो आज की वीडियो में बायोकॉम मिंट सिरप के बारे में जानेंगे। बायोकॉम मिंट सिरप का उपयोग मुख्य रूप से खांसी और गले की खराश को राहत देने के लिए किया जाता है। यह एक कप सिरप है जो खास करके सर्दी, जुकाम, एलर्जी और सांस की तकलीफ से जुड़ी समस्याओं में उपयोग होती है। इसका मुख्य उपयोग सूखी खांसी और बलगम खांसी में की जाती है। गले की खराश और जलन को कम करने में की जाती है। सांस लेने में तकलीफ को कम करता है। सर्दी जुकाम में आराम देता है। इसका उपयोग डॉक्टर की सलाह पर ही लें।